मनकापुर रेलवे क्रॉसिंग पर लगा लंबा जाम। जहां इस क्रॉसिंग पर आए दिन जाम लगता है वहीं 1 घंटा से दोनों तरफ हज़ारों गाड़ियां जाम में फंसी हैं। देखा जा सकता है कि इस रेलवे क्रॉसिंग पर जान को जोखिम में डालकर लाइन क्रॉस करते हैं। वो पाथर गिराया वो हटाओ दे बिचौर अरे चल मैं ना आधा घंटा सुनना भाई उसका हाँ बहुत बुरा जाम रहा पथरा हटाए दे मैं गिराया कितना चला गया हाँ खुला तो आएंगे रहा है नजर में याद जाम में खड़ा बना वाला तो उनका वो
करोला मार्ग पर घंटों से लगा जाम, दोनों तरफ 2 किलोमीटर तक भारी वाहनों का जमावड़ा लगा हुआ देखा जा सकता है। इसी में सांसद गोंडा भी फंसे थे, लेकिन आए दिन ये जाम लगता है, लेकिन कुछ अधिकारियों की और जनप्रतिनिधियों को इस पर कोई असर नहीं। जनता तड़पती रह जाती है, आते जाते बच्चे घंटों बिता देता है रेल लाइन क्रॉस करने के लिए। दिल्ली का चुनावी वादा बनकर रह जाता है। जब चुनाव नज़दीक आता है तो लोग वादा करते हैं बन जाएगा, चुनाव जाने के बाद तो जीतने के बाद मस्त होते हैं नेता। यही है मनकापुर का हाल।